राजगढ़ जिले के पाटलिया माता गांव में चिलचिलाती धूप के साथ ग्राम के विभिन्न वार्डों, मोहल्लों व गलियों में आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ आशा सहयोगिनी घर घर जाकर सर्दी, खांसी या बुखार की जानकारी ले रही हैं। दरअसल एमपी में कोरोना कहर को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने यह अभियान चलाया है। उसी के तहत राजगढ़ के पाटलिया माता गांव में सर्वे के लिए ग्राम की आशा कार्यकर्ता और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता विभिन्न मोहल्लों में जाकर सर्वे कर रही हैं एवं एक एक व्यक्ति का हाल पूछते हुए परिजनों से पूछ रही है, कहीं कोई बीमार तो नहीं है, सर्दी खांसी से पीड़ित तो नहीं है। उन्हें घर पर ही दवाई दी जाएगी और निःशुल्क जांच की जाएगी। राजगढ़ से मुकेश अहिरवार की रिपोर्ट।